स्वागत है सभी का एक और नई वीडियो में। तो फाइनली गाइस आज हम कहाँ पर आए हैं आपको दिखाते हैं भाई। सबसे पहले चेक करो भाई टॉर्क अनलिमिटेड पे। तो फाइनली गाइस आज यहाँ पे हम वीडियो करने वाले हैं सर के साथ। लास्ट टाइम गाइस वो नहीं थे तो मैंने टैक्स पकड़ के वीडियोस वगैरह दिखाई थी, आपको याद ही होगा। तो गाइस इस टाइम पर हम करने वाले सर के साथ शूट। तो गाइस सबसे पहले यहाँ के ओनर से आपको मिलाते हैं और फिर वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे हमारे साथ मैडी भाई। तो सर क्या हाल है आपका? ऑल गुड मेरे भाइयों। तो सर लास्ट थैंक्स फॉर कमिंग। जी सर। तो सर हमने लास्ट टाइम आपके यहाँ पे स्टोर पे शूट करती, आप नहीं थे, आपने बोला था कि आप खुद आके कवर कर लो। तो सर मैंने यहाँ पे कवर करती, आज हम सर साथ में करने वाले हैं। तो सर आज क्या क्या होने वाला है आप बताओ कौन कौन सी बाइक सिखानी है आपने? सर लोग डिमांड करते हैं कावासाकी की और BMW बहुत ही ज़्यादा ना ऐसा सर हाई सेगमेंट में चल रही है, बहुत ही हॉट पीस है सर इस टाइम पे। ठीक है, तो सर वो अवेलेबल होगी आपके पास? बिल्कुल बिल्कुल, आपको दिखाते हैं सारी बाइकें, डुकाटी से लेकर कावासाकी तक सारी बाइकें हैं। और बीच में आपने एक दो बाइकें ये नहीं बताई, हायाबुसा भी सबकी फेवरेट होती है। जी सर, वो तो सर बचपन का प्यार है सर सब। आओ फिर दिखाते हैं। तो गाइस अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखते हो सर यहाँ से एंट्रेंस होती है। सर एक बार आप एक बार लोकेशन का बता दें एक बार ऑडियंस को कि मतलब क्या आपकी लोकेशन रहने वाली है? लोकेशन हमारी न्यू दिल्ली में इंदरपुरी है। इंदरपुरी आप लोकेशन सर्च करेंगे जी सर। आपको ये सब कुछ यहीं पर मैं आपको लोकेशन सेंड कर दूंगा, आपको अपने डिस्क्रिप्शन में डाल देना। बिल्कुल सर। और यहाँ का नंबर भी डाल दूंगा, उसमें कॉल करके आप पता कर सकते हैं। मैं आपको लोकेशन सेंड कर दूंगा, जो रिसेंट लोकेशन जो होती है। तो बिल्कुल आप आइए अंदर, आप दिखाते हैं बाइक्स आपको। तो भाई ये एंट्रेंस होने वाली है, आप देख सकते हो यहाँ से। तो फाइनली गाइस अंदर चलते हैं। तो भाई ये होने वाला है पूरा शोरूम। एक बार वॉक अराउंड आपको दे देता हूँ, यहाँ की आप चेक कर सकते हो। और यहाँ पे भी सिनेमैटिक वगैरह भी मैं लगा दूँगा, आप देख सकते हो यहाँ पे क्या बाइक होने वाली है। सारी तरह की बाइक मिलती है, हर एक सेगमेंट की, मतलब लो सीसी हाईवी सीसी सारी मिल जाती है। कौन सी बाइक की करें? स्टार्ट करते हैं BMW से। BMW से स्टार्ट करते हैं सर। कौन सा मॉडल होने वाली है? पुरानी शेप में आती है सर BMW। ये 14 का मॉडल है, सेकंड ओनर है, दिल्ली रजिस्ट्रेशन है। एंड ये बाइक हमने इसमें आस्किंग लिखा हुआ 13.90 13,90,000 रुपये। एंड जो बेस्ट से बेस्ट डील होगी ऑन टेबल हम कर लेते हैं नेगोशिएट। फाइनेंस कराना है, फाइनेंस भी हो जाएगी। और अगर आप इसका साउंड सुनना, साउंड सुनवाता हूँ मैं आपको इसका। बिल्कुल सर। तो सर इसमें कम से कम डाउन पेमेंट कितनी हो जाएगी? सर डिपेंड करता है आपके सिविल पे। जो बैंक हम जिससे फाइनेंस कराते हैं वो IDFC बैंक होता है। जी सर। तो अकॉर्डिंग टू IDFC बैंक आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड, वो जो चेक करते हैं 3 से 4 दिन लगते हैं फाइनेंस होने में। 70 to 30% का रेशियो है। 30% आपको देना पड़ता है, 70% आपको बैंक फाइनेंस कर देगा अगर आपका सारे रिकॉर्ड अच्छे हैं। ओके सर। तो सर ये कौन सी बाइक होने वाली है? मॉडल कौन सा है सर? मैंने बताया 14 मॉडल है, 14 मॉडल। BMW 14 मॉडल है, सेकंड ओनर है। बाइक की कंडीशन आप देख ही सकते हैं, आप दिखाएं अपने कैमरे में एक बारी। टायर्स दिखाएं, आगे फ्रंट प्रोटेक्टर लगे हुए हैं, LEDs लगी हुई हैं, फ्रेम स्लाइडर्स लगे हुए हैं, पिगलेट्स लगे हुए हैं, टैंक पैड दिखाइए इसमें। और इसी प्रोजेक्ट का जो रेप्लिका एग्जॉस्ट है वो दिखा सकते हैं आप। तो सर फुल पावर लोडेड बाइक होने वाली है। बिल्कुल बिल्कुल। तो सर ये 2014 मॉडल, उसके बाद भी क्या मिंट कंडीशन में है सर ये बाइक? वो अपने आप में एक बहुत ही बड़ी बात है। तो सर नेक्स्ट बाइक कौन सी होने वाली है? हमारा बाइक दिखा दें सर। हाँ, जो लेटेस्ट जो शेप आ रखी है इस टाइम वो दिखाएं आप अपने सब्सक्राइबर्स को। ये BMW 2020 का मॉडल है एंड ये S7 RRM स्पोर्ट एडिशन है। आपने देखा होगा वो डिफरेंट कलर है। इसमें जो सारी एसेसरीज लगी हुई हैं, RMG की फ्रेम स्लाइडर्स, फ्रंट फुट प्रोटेक्टर लगे हुए हैं, टैंक पैड दिखा सकते हैं आप। उधर से जाएं आप और ऐसे का जो उसमें वो लगा हुआ है, उसमें एग्जॉस्ट लगा हुआ है, वो दिखाएं आप। सर फुल सिस्टम है? एक्रापोविक फुल सिस्टम लगा हुआ है सर इसकी कॉस्टिंग क्या होगी फुल सिस्टम एग्जॉस्ट की? फुल सिस्टम ब्रदर ऐसे तो मैं बता ही सकता हूँ, फिलहाल 2+ तो आता ही है। ये तो सर पता है क्या सर, इसके एग्जॉस्ट फुल सिस्टम 2 लाख 9 लाख के अंदर ही आते हैं। तो सर बात कर रहे थे कौन सा मॉडल होने वाली है भाई? 2020 का एडिशन है, दिल्ली नंबर है, फर्स्ट ओनर है। सर कितना चले होने वाली है भाई? ये चलिए आप मीटर दिखाइए इधर आके। TFT स्क्रीन है, 11,000 समथिंग चली हुई है। 11,000 चली हुई है सर। बिल्कुल बिल्कुल। उसका फ्रंट दिखाइए, गाड़ी स्टार्ट करते हैं, उसके बाद आवाज़ सुनाते हैं एक्रापोविक की। इसका फ्रंट बहुत ही ज़्यादा प्यारा है और ये सर सबसे लाउडेस्ट बाइक मानी जाती है सर। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत पावर है, बहुत सुंदर है, बहुत मेंटेन बाइक है। टायर सेट लगे हुए हैं, अपना आप चेक करिए। इसमें एक एक चीज़ आप देख सकते हैं, सारा ब्रांडेड लगी हुई है। तो सर एक स्टार्ट करके दिखाते हैं।
बाइक है, हेडफोन लगा के भाई अगर आपको बिल्कुल रियल अगर आपको फील करना है ना तो भाई हेडफोन लगाने पड़ेंगे इसके लिए। तो सर इसका प्राइस क्या होने वाला है, बढ़िया डिटेल दे दो। प्राइस हमने इसका आस्के लिखा हुआ है, आप एक बार मेरा फ़ोन नंबर मेंशन कर देना, बिल्कुल सर। फ़ोन करें या मैसेज करें, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूँगा। बिल्कुल सर। ठीक है सर, अब आओ इससे अगली बाइक दिखाते हैं। तो सर ये बाइक कौन सी होने वाली है? ये ZX14R है, जो कि सिंगल पीस ही है, इंडिया में आपको दिख ही रहा होगा कितना दोनों सब है। जितनी एक्सेसरीज लगी सारी जेन्युइन लगी हुई है, यूएसए से इंपोर्ट हो रखी है। टायर दिखाएंगे 300 mm का टायर लगा हुआ है, और कितना वेट है टायर में आप देख सकते हो, कितना चौड़ा टायर है। एंड इसके बाद ड्रॉप्स का फुल सिस्टम लगा हुआ है, स्लाइडर्स लगे हुए हैं, टैंक पैड, अपना विंड स्क्रीन लगी हुई है जीरो ग्रेविटी की, इसमें थोड़ा बहुत कार्बन डिप भी हो रही है। एंड बाइक चलिए कितनी आप मीटर दिखा सकते हैं। इसके आगे से लोग दिखाएंगे लाइट्स की। अभी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ गाड़ी, आप देखिए यहाँ पर से स्टार्ट करिए। खतरनाक साउंड लगा सर। और सर ये बनी इंडिया होने वाली है भाई? बिल्कुल बिल्कुल। ये सर ने मतलब अपना करवा रखा है भाई इसमें, ये टायर वगैरह। सर इसकी कॉस्टिंग एक बार बता दें, इसकी क्या कॉस्टिंग आई? 9 लाख रुपये समथिंग तक पड़ जाता है इसमें, जो उस टाइम में पड़ा था 70 में इम्पोर्ट हुआ था, 70 में इंस्टॉलेशन हुई थी हमारे लोग। तो अब आप देख सकते हैं इन गाड़ी में कितना मतलब काम हो रखा है, इतनी हैवी लोडेड गाड़ी है। ZX14 पहले कभी देखी किसी और शोरूम में देखी आपने? सर ऐसी तो नहीं देखी सर, ऐसी तो नहीं देखी। तो सर बात करते हैं सर इसके प्राइस के ऊपर। तो इसका प्राइस क्या होने वाला है सर? ये प्राइस पहले बता दूँगी, 2015 का मॉडल है। जी सर। ठीक है, एंड सेकंड ओनर है, दिल्ली रजिस्ट्रेशन है। प्राइस हमने 14 लाख समथिंग 14.70 रखे हुए हैं। एंड ऑन दी टेबल नेगोशिएट कर लेंगे, जो उसको चाहने वाला है आए बिल्कुल बाइक को आगे देखे, और बैक के टेबल पे हम जो बेस्ट से बेस्ट नेगोशिएट कर सकते हैं वो कर लेंगे। तो क्या बात है सर। सर इसके फाइनेंस कितने हो जाएगा सर? सर फाइनेंस मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, सारी बाइक सारी बाइक पे 720 का रेशियो होता है, बिल्कुल। जो आपके सिविल पे डिपेंड करेगा। बैंक इजीली फाइनेंस कर देगा, पेपर सारे क्लियर है। क्या तो सेकंड बाइक कौन सी दिखानी है बताओ आप? सर जीरो से दिखा दो, काफी सारी डिमांड रहती है जीरो से ऊपर सर, क्योंकि सुपर बाइक की शुरुआत ही यहाँ से होती है। क्या बात है, मैंने किसी नहीं होती सर बेंगली से भी होती है। सही बात है सर, 630 से हो जाती है। पर मैंने भी दिखाओ, नहीं सुनते पहले आपने देखी किसी काउंटर में आज तक? जेन्युइन फर्स्ट बिल्कुल ऑनर, बिल्कुल भी सर लेस ड्रिवन। सर बिल्कुल भी स्क्रैचलेस आपकी बाइक होती है। तो सर इतनी मिड कंडीशन में कैसे रखते हैं सर आप? सर हम ढूंढते हैं ऐसी बाइक्स आती है, जो हम कोशिश करते हैं कि ऐसी बाइक्स लें ताकि हमारे कस्टमर सेटिस्फाई रहे इसमें, और आगे कोई प्रॉब्लम ना हो। बस हम पूरी तरह से चेक करके लेते हैं, कंपनी से भी चेक करा लेते हैं। तो सबसे पहले जीनो से दिखा देते हैं सर। जीनो से कितना किलोमीटर चले होने वाली है? तो दिखा दो सर आपको, ये चली हुई है 26,000 किलोमीटर चली हुई है। और सर मॉडल कौन सा रहने वाला है? ये 18 का मॉडल है। तो खतरनाक साउंड भी सर, इसी के साथ इसकी खतरनाक डील भी दे दो। बिल्कुल दे देंगे सर। आप, मैंने आपको पहले बताया आपको नंबर देना पड़ेगा मेरा। बिल्कुल सर, स्क्रीन पे आपका नंबर आ जाएगा। और आप ये मॉडल नंबर बता दिया सर आपने। 18 मॉडल है, फर्स्ट ओनर है, और इसमें जो सामान लगा हुआ है काफ़ी ज़्यादा जो लगा हुआ है, RNG के लगे हुए सारी चीज़ें, एक चीज़ दिखाइए, टैंक पे दिखाइए। SC प्रोजेक्टर अपना रेप्लिका लगा हुआ है इसमें, एंड फ्रेम स्लाइडर्स लगे हुए हैं, बहुत सारा सामान लगा हुआ है, बहुत सॉलिड है। तो सर इसमें मैंने सर ये एग्जॉस्ट के पास ये क्या चीज़ लगी है सर? ये मैंने फर्स्ट टाइम देखी है, ये क्या चीज़ ये है? मैं आपको बताता हूँ, ये एग्जॉस्ट जो लोग अपनी गाड़ी से काफ़ी प्यार करते हैं ना, एग्जॉस्ट में कोई डेंट ना पड़े, तो उसको बचाने के लिए ये एक पार्ट आता है, एग्जॉस्ट प्रोटेक्टर हाँ, सर। अच्छा, ये exhaust तो ये protector एग्जॉस्ट प्रोटेक्टर है। और सर ये सिस्टम फुल सिस्टम है सर, SC प्रोजेक्ट? ये फुल सिस्टम लगा हुआ है, फुल सिस्टम SC प्रोजेक्ट लगा हुआ है। और सर इसमें टैंक, ये जो सर इंजन होता है, केस कवर कहते हैं, इंजन केस कवर सारा, इसको पूरी किट लगी हुई है। एंड ओरिजिनल RNG के फ्रेम स्लाइडर लगे हैं, RNG की फ्रंट प्रोटेक्टर लगे हुए हैं, RNG की स्पूल्स लगे हुए हैं, सर रेडिएटर ग्रिल भी लगी हुई है। बिल्कुल लगे हुए हैं सर, आप बता सकते तो हैं। फुल पावर सर लोडेड बाइक होने वाली है। तो सर इसका एक बार अच्छा सा प्राइस कर दो। प्राइस मैं बता रहा हूँ आपको, आप एक बार नंबर डाल देना, मैं आपको प्राइस उसी में बता दूंगा, ताकि पता चले आपके थ्रू कितने लोग हमसे बात कर रहे हैं। बिल्कुल सर। तो सर अब बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के ऊपर। तो वो कौन सी होने वाली है? नेक्स्ट बताओ आप कौन सी दिखानी है? बाकी तो मेरे पास निंजा 1000 आप ये दिखा सकते हो, बहुत सुंदर बाइक की खड़ी है, बहुत सुंदर बाइक है सर ये निंजा 1000। ये भी अपने आप में सर टूरर बाइक मानी जाती है और काफी कंफर्टेबल बाइक बहुत है ज़्यादा सर। कंफर्टेबल है। और इसके आगे एक और खड़ी है,
सर नेक्स्ट बूसा खड़ी है, बूसा भी 650F खड़ी है। सारी बाइक्स की आपको पूरा ब्रह्मांड खड़ा हुआ है। स्टार्टिंग रेंज से लेकर हाईएस्ट रेंज से सारी बाइक्स हमारे पास मिल जाएंगी आपको। तो सर अगर भाई हम बात करते हैं निंजा 1000 के बारे में, तो सर ये कौन सा मॉडल होने वाला है? ये 19 का मॉडल है, फर्स्ट ओनर है, चली हुई है 7300 किलोमीटर चली हुई जेन्युइन। एंड बाइक्स के टायर देखिए, बाइक स्टॉक है इस टाइम, बाइक जेन्युइन फर्स्ट ओनर है, फर्स्ट ओनर राइड हुई हुई है यानी। और बाइक की बात करें तो बाइक का प्राइस हमने लिखा हुआ 9 लाख रुपीज़। जो भी होगा बेस्ट टू बेस्ट ऑन टेबल कर देंगे, नेगोशिएबल हो। आपके चल देख के कोई आएगा तो बेस्ट डिस्काउंट है। तो ये भी बाइक होने वाली है, इस पर भी फाइनेंस अपना हो जाएगा जिसको भी भाई बाइक लेनी है। तो सर नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं, एक बार बूसा दिखा देते हैं। बूसा लगभग भी बहुत सारे हैं, बिल्कुल दिखाइए क्योंकि बूसा सर ओल्ड प्यार है सबका। तो ये माइटी ब्लैक हाइब्रिड होने वाली है, फुल पावर आप देख सकते हो, इसमें सारा कुछ लगा हुआ है। इधर आप देख सकते हो सर ये क्या लगा हुआ है, एक बार इसकी एक्सेसरीज वगैरह आप दिखा दें। ये देखो बताते हैं बूसा का, मैं आपको पहले बता दूँ बूसा जो है 2014 का मॉडल है, 14 का मॉडल है। इसमें दिखाइए आप सारा सामान। और एग्जॉस्ट दिखाइए जो लगे हुए हैं, जेन्युइन यूशी वगैरह लगे हुए हैं। कार्बन फाइबर जो एडिशन आता था इसमें कार्बन फाइबर डिप हो रखा है, सीट काउंट है, एंड टैंक पैड लगा हुआ है, बबल स्केल लगी हुई है, स्लाइडर्स लगे हुए हैं, स्पोर्ट्स लगे हुए हैं, बहुत सारा हैवी स्टफ लगा हुआ है इसमें। कुछ लगाने की जरूरत नहीं है, आप हमारी बाइक चला सकते हैं, चेक कर रखी है, सिर्फ पेट्रोल लगाना आपको चलाना है। तो देख लिया होगा कि कंडीशन कैसे लगी आपको बता सकते हैं। मिड कंडीशन में बाइक है, जीरो से टायर देखिए आप, इसको देखिए आप, स्टार्ट में दिखाते हैं इसको। तो सर बात करते हैं अब इस बाइक के प्राइस के ऊपर। तो सर इसका क्या प्राइस होने वाला है? बढ़िया सा प्राइस कर देना, बिल्कुल अफोर्डेबल प्राइस सर। इसका प्राइस हमने 9,90,000 रुपीज़ रखा हुआ है प्राइस हमने। काफी कम है भाई प्राइस। रैम्बो ब्रेक्स वाली, हाँ रैम्बो ब्रेक्स हैं, एबीएस है, सब कुछ है, एक चीज़ है। आप देख सकते हैं अपनी साइड में यहाँ पर जो इंजन को बचाता है वो भी लगा हुआ प्रोटेक्टर। एग्जॉस्ट भी सर लगे हुए हैं, बिल्कुल लगे हुए हैं, शू में लगे हुए हैं, वो भी कार्बन फाइबर एडिशन है। और सारी एक्सेसरीज वगैरह इसमें लोडेड है, सारा कुछ लगा है, एग्जॉस्ट लगे हैं यहाँ पर। सर इसे क्या बोलते हैं? फ्रेम स्लाइडर। फ्रेम स्लाइडर सर इसे। फ्रंट फुट प्रोटेक्टर। तो पूरी बाइक लोडेड होने वाली है, जो कि 10 लाख के अंडर आने वाली है सर। और ये बजट में है सर, जिनके लिए बिल्कुल बजट में मांगते था। और सर पर ये लग नहीं रहा है कि 2000 कौन सा मॉडल बताया था? 14 लग नहीं रहा सर, कंडीशन देख के काफी मिनट कंडीशन में काफी स्क्रैच मॉडल खड़ा था, तो ये देख सकते हो 18 मॉडल खड़ा है। वो आपने BMW स्टार्टिंग में दिखाई है 14 मॉडल है, और ये जो डुकाटी है 19 मॉडल है, ये 19 मॉडल है। बाइक्स हमारी सारी क्लियर होती है, हमने सब साफ सुथरी बाइकें यहाँ पे कोशिश करते हैं जो इंजन से भी बेस्ट हो और अपनी मेंटेनेंस से भी बेस्ट हो, वही गाड़ियाँ खरीदते हैं और वही गाड़ियाँ सेल करते हैं। तो बहुत अनलिमिटेड, हाँ मैं वही बताने वाला था आपको। आप जब मर्जी आइए, पूरे विश्वास के साथ आइए, आपको बेस्ट डील देंगे, कंफर्टेबल होगी। अगर आपको चेक करानी है कंपनी से, आप चेक भी करा सकते हो। तो क्या बात है, काफी सर आपका शॉप जो भी है बिल्कुल मिनट कंडीशन में रहता है यहाँ पे। लगता है सर ये सेकंड हैंड बाइक है। थैंक यू सो मच। तो सर हम नेक्स्ट बाइक कौन सी होने वाली है? आप बताओ कौन सी दिखाएंगे? सर एक लास्ट बाइक हम पहले दिखा देते हैं। बिल्कुल दिखाओ। देखो स्टार्टिंग करनी है, अगर बाइक चलानी है, बैटरी से बेस्ट ऑप्शन कुछ नहीं होगा, जेन्युइन बताऊंगा आपको। सर सुपर बाइक साइकिल स्टार्ट। बिल्कुल। ये आपको बताऊँ, इसमें ABS मॉडल भी आ गया था। ये ABS मॉडल है, 18 मॉडल है, फर्स्ट ऑनर है ये। और बाइक की कंडीशन आपने दिखाई दी स्टार्टिंग में वीडियो में। आपको मार्केट के एग्जॉस्ट लगे हुए हैं, स्लाइडर्स लगा हुआ है, टैंक पैड लगा हुआ है। आप देख सकते हैं कितनी क्लीन कंडीशन में मोटरसाइकिल खड़ी है इस टाइम। तो सर बात करें मॉडल कौन सा होने वाला सर ये? 18 मॉडल बताया मैंने, फर्स्ट ऑनर है, जेन्युइन 7200 किलोमीटर चली हुई है। एंड अपनी कंडीशन दिखाएं, टायर्स दिखाएं, टायर्स की कंडीशन दिखाएं आगे पीछे। टायर्स बिल्कुल नया सर, इनके ये भी नहीं उतरे अभी, आप देख सकते हो। बिल्कुल ही न्यू कंडीशन में बाइक होने वाली है। और 2018 मॉडल पहले नहीं मिलती भाई जल्दी। तो सर इसका प्राइस एकदम बढ़िया कर दो कि लोग बढ़िया से बढ़िया डील मिले उन्हें, और काफ़ी और ऑन टेबल नेगोशिएबल भी होएगा भाई। तो सर एक बार प्राइस बढ़िया होगा। इसका प्राइस लगा हुआ है 5,55,000। सर और गुंजाइश हो जाएगी? बिल्कुल होगी सर। 5 पॉइंट। आपका चैनल का नाम लेके आता है तो 10% डिस्काउंट होगा। क्या बात है। तो बाइनली भी होने वाली है यहाँ पे, हर एक बाइक का शौक है सर। तो सर जिनको भी अगर कोई बाइक अगर वीडियो में नहीं दिखी, उनके बारे में भी बता दो कि वो भी अवेलेबल हमारे यहाँ पे। कमेंट्स में बहुत सारे आप आते रहिए। नेक्स्ट टाइम आप क्रूजर बाइक का दिखाना, जो हमारी क्रूजर बाइक से इधर दिखाइए। उधर एक G800 खड़ी है, बाकी सारी क्रूजर बाइक से अपनी जो रेट्रो अपना होती है, जैसे स्पीड रॉड भी है हमारे पास। बिल्कुल सर। जो G800 के बारे में भी बता देना, ये भी काफ़ी बजट में बाइक आ जाती है। ये मतलब 16 का मॉडल है एंड फर्स्ट ओनर है। इसका प्राइस हमने 6,20,000 रुपीज़ रखा हुआ है। 6,20,000।
तो काफ़ी अच्छा इसका प्राइस होने वाला है, जो भी मतलब लिमिटेड एडिशन है, हर एक जगह नहीं मिलेगी आपको, एक बहुत लिमिटेड एडिशन है। तो सर मेरे को लग रहा है पूरी फुल पावर लोडेड बाइक होने वाली है। एक बार इसमें गिना देना सर, लगा क्या क्या हुआ है इसमें? इसमें रेडिएटर भी लगी हुई है, एससी प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट लगा हुआ है, टैंक पैड लगा हुआ है, स्लाइडर्स लगे हुए हैं, जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है सारी चीज़ें वही लगी हुई हैं जो आपको सुपर बाइक परचेजिंग के बाद लगवानी चाहिए। तो सर ये जो इसका एग्जॉस्ट लगा फुल सिस्टम है सर ये फुल सिस्टम है। तो सर एक बार इसकी प्राइसिंग बता देना, क्या प्राइसिंग होगी इसकी? 6.20 6,20,000 एग्जॉस्ट की? नहीं, पूरी बाइक की। अच्छा, एग्जॉस्ट फ्री है उसके साथ। एग्जॉस्ट फ्री है सर। जो भी इसमें मॉडिफिकेशंस वगैरह होते हैं, जो भी आफ्टर मार्केट इसमें लगा होता है, इंजन गार्ड वगैरह, तो सर इसकी कोई कॉस्टिंग नहीं होती आपके यहाँ से? नहीं, जो आता है हम देते साथ में, जो साथ में मिलता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो सर आपने इसका प्राइस कितना बताया था? 6,20,000 रुपये। काफ़ी बढ़िया प्राइस में आपको Z800 मिलने वाली है। देख सकते हो काफ़ी कंडीशन अच्छी है, काफ़ी मिंट कंडीशन में। तो सर और बाइक्स वगैरह भी अवेलेबल होती है, एक बार बता देना ऑडियंस को। बिल्कुल बिल्कुल, अभी स्टॉक देख रहे हो, ऐसे 3-4 बाइक्स अभी मैंने और परचेस करी है, वो जस्ट आने वाली है अपकमिंग स्टॉक में। अब आपको टॉप अनलिमिटेड पेज लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, जैसे भी आप इंस्टाग्राम करते हैं उसमें देख सकते हैं, टॉप अनलिमिटेड सर्च करेंगे, वो दिखा दीजिए, और उसमें आप हमारे स्टेटस अपडेट होते रहते हैं। बिल्कुल, वहीं पर इंक्वायरी आप जो भी कुछ पूछना चाहें तो बता सकता हूँ मैं, वही बता दिया करूँगा। तो सर ऑडियंस को क्या बोलना चाहोगे? एक बार आके विजिट जरूर करें। बिल्कुल बिल्कुल, हर तरह की बाइक में शोरूम है अपना इंदरपुरी साइड में। अगर आप नारायणा से आते हैं तो यहाँ से आते ही आपको यानी कि तो मुझे कॉल कर लीजिए, जो नंबर मेंशन करेंगे आप, तो मैं आपको लोकेशन सेंड कर दूँगा। बिल्कुल सर। तो काफ़ी अच्छी डील होने वाली है और काफ़ी अच्छे प्राइस से, और बाइक काफ़ी मिंट कंडीशन में, जीरो स्क्रैचलेस बाइक्स हैं। तो यहाँ इसी के साथ वीडियो को भी एंड करते हैं। मिलते हैं आपसे एक और मस्ती वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और ऐसी मस्ती वीडियो में। बोर थले काली कार बैठे कार विच मेरे चुनवे जे यार।